हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक इन माय किचन। आज के वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ चिकन सूप विद वेज। सबसे पहले एक बर्तन में मैंने 1 चम्मच कोकोनट ऑयल लिया। फिर मैंने ऐड किया इधर 1 स्मॉल टीस्पून क्यूमिन पाउडर, जिसे हम जीरा पाउडर भी कहते हैं। फिर चिकन लेग फ्राई करेंगे। मैं इधर 6 अदद जो है वो चिकन लेग्स ले रही हूँ। इनको अच्छी तरह से आप फ्राई कर लेंगे, लेकिन सिर्फ 3 चिकन लेग्स जो फ्राइड वाली होंगी उन्हें मैं अलहदा कर लूँगी नेक्स्ट सूप बनाने के लिए। एक मिनट खड़ा। और अभी जो बाकी की 3 हैं उनसे मैं चिकन सूप जो है वो तैयार करूँगी। इसमें मैं 1 लीटर पानी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो 1 से 1.5 लीटर भी कर सकते हैं, डिपेंड्स ऑन यू। और इसे आपने बहुत ही स्लो फ्लेम पे जो है 1 घंटे के लिए पकाना है। 1 घंटे के बाद आप देखेंगे कि जो चिकन लेग हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं, पक कर तैयार हैं। आपने इनको अलहदा कर लेना है एक प्लेट में। इसके बाद चिकन की जो यखनी है उसमें आप डालेंगे कॉर्न पीसेस जो बॉइल्ड होंगे। गार्लिक और जिंजर आप ऐड करेंगे कटे हुए। आई एम ऑल्सो एडिंग ग्रीन चिल्ली हियर, और मैं ब्रोकली ऐड कर रही हूँ इधर। आप ग्रीन चिल्ली के अलावा बेल पेपर्स भी ऐड कर सकते हैं। 2 कैरेट मैंने ली हैं चॉप्ड, वो मैं ऐड कर रही हूँ। तो इसके बाद इसको अच्छी तरह हिला के आपने कवर कर देना है, और 15 से 20 मिनट तक आपने अच्छी तरह से वेजिटेबल्स को स्लो आंच पे जो है वो पकने देना है। तब तक हम जो है चिकन लेग पे जो ये चिकन है इसको लहदा करेंगे। इसे छोटे छोटे पीसेस में करेंगे, तो चॉप्ड भी कर सकते हैं। इट्स डिपेंड ऑन यू। तो मैंने इसे हाथ से जो है वो छोटे छोटे पीसेस में कर लिया। 15-20 मिनट के बाद मैं अब इसमें जो है वो चिकन ऐड कर रही हूँ। जब मुझे पता है कि अब वेजिटेबल्स जो है वो पककर तैयार हैं, इसके बाद जो है वो मैं 1 टेबल स्पून इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। 1/2 टेबल स्पून जो है वो मैं इधर ब्लैक पेपर ऐड करूँगी। अच्छी तरह से इसे आपने हिलाना है। थोड़े से पानी में जो है वो कॉर्न फ्लावर मैं ऐड कर रही हूँ, ताकि जो चिकन सूप है वो थोड़ा सा थिक हो जाए। पानी में अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है आपने, और फिर इसे जो है सूप में ऐड करना है और साथ ही हिलाते जाना है आपने। इसी तरह से 1 अदद अंडा जो है उसको अच्छी तरह आपने फेंट लेना है। और इसको भी आपने ऐड कर देना है सूप में। अच्छी तरह से हिलाना है इसको, और मज़ीद 5 मिनट तक आपने इसको पकने देना है। 5 मिनट बाद आप देखेंगे सूप जो है पककर तैयार है, और इसे आपने एक बाउल में सर्व करना है चम्मच के साथ। और ये नहायत ही आसानी से आप देखें हमारा चिकन सूप जो है वो तैयार है। तो इसी तरह से आप सर्दी के ठंडे ठंडे मौसम में जो है वो चिकन सूप बनाकर तो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ इंजॉय करें। और तब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दें। एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ मैं फिर आपसे मिलूँगी। तो टिल देन, खुदा हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।